क्या आपके पेट में गैस बनती है? क्या आपको अपारा आता है? डकारें आती हैं? तो आइए इसका एक घरेलू आयुर्वेदिक नुस्खा बताता हूँ, जो आपके पेट को पूरी तरह ठीक करेगा। खाने के बीच में आधा-आधा चम्मच हींग व अष्टक चूर्ण गर्म पानी से लेंगे और खाने के बाद में 1 गिलास गुनगुना पानी, उसमें आधा चम्मच अजवाइन, 1 चुटकी काला नमक और थोड़ा-सा नींबू रस मिला के धीरे-धीरे पिएँगे। कुछ समय बाद में आपका पेट का अफारा मिट जाएगा, आपको अच्छा आराम महसूस होगा। इस हिसाब के घरेलू आयुर्वेदिक नुस्खे जानने के लिए हमारे निरा हर्बल्स चैनल को फॉलो करें। धन्यवाद।